ये खतरनाक मकड़ी खिड़की कूदकर लड़की के कमरे में आ जाती है। लड़की मकड़ी को देखकर बहुत डर जाती है। अचानक मकड़ी लड़की पर हमला कर देती है। मकड़ी अपनी लार से लड़की का चेहरा ढक देती है। तभी लड़की के माता पिता भी आ जाते हैं। मकड़ी लड़की के पिता पर हावी होते ही जा रही थी। तभी लड़की की माँ मकड़ी पर बंदूक चला देती है और मकड़ी मर जाती है। पर पूरे शहर में मकड़ी का आतंक बढ़ता ही जा रहा था। तभी मकड़ियों की गैंग लैब में भी हमला कर देती है और वह मौजूद एक साइंटिस्ट को मौत के घाट उतार देती है। तभी ये लड़का खतरनाक मकड़ी कहाँ से आ रही है ये पता करता है। लड़का अपने स्टोर रूम में जाता है। वहाँ भी मकड़ियों ने सभी जगह जाल फैलाया था।